दुश्मन छोटा हो फिर भी हथियार बड़ा होना चाहिए। शुरुआत होती है कुछ सफेद मक्खियों के साथ, पीछे से आते हैं थ्रिप्स, माइट्स, जसीड्स और अफिड्स। ये पूरे फसल की ताकत चूस लेते हैं। देखते ही देखते पत्ते मुड़ जाते हैं, पीले पड़ जाते हैं, पूरा फसल कमजोर पड़ जाती है और कई बार तो ये कीड़े वायरस को भी साथ ले आते हैं। मतलब एंट्री साइलेंट पर उसका डैमेज एकदम वॉयलेंट। इसीलिए सकिंग पेस्ट के लिए हमने लाया है बिग गन्स। अरे ये वाला नहीं, समय से पहले अगर सकिंग पेस्ट को रोकना है तो भरोसा कीजिए कृष्णा वैली के बिग गन्स पर। दुश्मन कितना भी छोटा हो, जवाब हमेशा बिग होना चाहिए।